सब बढ़िया। आपका, आप और आपकी फैमिली सब कैसे हैं? हाँ, जब भी मुझे दिख जाती है मैं ज़रूर उसको पढ़ती हूँ और लाइक करती हूँ। मैं लिखने में बहुत बड़ा नहीं लिखती, दिल बना देती हूँ, पर ये समझिए कि बहुत अच्छी लगती है। और आपकी ड्यूटी अभी लखनऊ में ही है? मैं ना वो सीतोपलादी चूर्ण खाने की प्रोसेस बता रही थी, क्योंकि वो आजकल सबको बहुत खांसी हो रही है, तो उसको खाने से ठीक हो जाते हैं। अच्छा, आप आगरा आ गए हो? शोभित भैया वेलकम। शोभित बेटा जी, भैया निकल जाता है शोभित, सॉरी यार, आप तो बेटे जी हो। ऑफ हो? अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, सपोर्ट करना बस। मैं अभी आधा घंटा फेस लाइव के बाद म्यूट लाइव करूंगी। आपका फ़ोन चार्ज रहे, आपका बिजी ना रहे, तो मुझे ज़रूर सपोर्ट करना। अभी मुझे बहुत सपोर्ट की ज़रूरत है। जी बिल्कुल आएंगे, हम पहले देख चुके हैं, अभी भी आएंगे, ज़रूर आएंगे, जब भी आएंगे आपसे मिलेंगे। अभी क्या, मैं तो बहुत इसलिए बिजी हो गई इसके भैया, दरअसल मेरे पास अब 1.5 महीने बचे हैं और मेरे आवर्स बहुत कम है, तो मैं लाइव म्यूट, अभी पूरी रात म्यूट लाइव भी रहती है। जो जो मैं अपना फ़ोन ऑन करके ज्वाइन कर लेता है, तो मैं उसके लिए दिल से शुक्रिया करती हूँ, क्योंकि फिर उससे मुझे आवर्स मिल जाते हैं। म्यूट लाइव से मुझ में मेरे आवर्स थोड़े बढ़ भी गए, नहीं तो पहले तो मतलब मुझे बताने में शर्म आता था, इतने कम आवर्स थे। अभी थोड़े बड़े हैं और 1.5 महीने हैं मुझे चैनल को 1 साल हो जाने के लिए। थैंक यू शोभित। ऑफ हो कोई बात नहीं, थैंक यू। पर ऑफ हूँ मतलब फ़ोन ऑन रखना और म्यूट रखना, पर ऑफ मत रहना। शोभित, आपने परसों मुझे सपोर्ट किया था, मुझे बहुत अच्छे आवर्स मिले थे, कल नहीं किया ना, आज बहुत कम आवर्स मिले। मैंने कहा देखो शोभित ने किया, मैंने परसों कई लोग ने मुझे सपोर्ट किया था, मेरे बच्चे तो किए थे चारों, उसके अलावा आपने भी किया था, और भी जिसने भी किया है, जिसने जिसने भी किया था ना, मुझे कल अच्छे आवर्स मिले थे, आज बहुत कम आवर्स मिले। अभी मुझे 1 महीने बहुत सारे आवर्स चाहिए, तब जाके कुछ लक्ष्य के नज़दीक पहुंच पाएंगे। इसलिए सबसे रिक्वेस्ट है, रात में मेरी म्यूट लाइव में अपना फ़ोन ऑन कर दिया करो प्लीज़। तुम भी सोया करो अच्छे से गहरी नींद में, पर फ़ोन ऑन कर दिया करो। वैसे आप लोग के साथ बहुत लोग जुड़े हैं, शोभित, रिया है, सुनीता जी हैं, मैं तो 3rd नंबर में हूँ, पर ठीक है, जितना भी सब सपोर्ट करेंगे उतना ही बहुत है। जल्दी जल्दी लाइव को लाइक कर दो सब लोग, जल्दी जल्दी। ठीक ठीक, सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही कह रहे हैं इसके शायरी भैया। बड़े लोग क्या होते, बड़ा होना विचारों में बड़ा होने वाला बड़ा होता है, पैसे से कोई बड़ा नहीं होता। ये मैं आपको खुद भी बोल रही हूँ, जिनके विचार ऊंचे और उच्च कोटि को होते, उससे बड़ा कोई नहीं होता। पैसे तो बहुत लोग हर तरह से कमा सकते, कुछ भी करके। पैसे कमाने के रास्ते बहुत हैं, पर अच्छी सोच के रास्ते कम हैं। ये आपको बता दिया मैंने, क्योंकि मैं खुद भी ये अनुभव करती हूँ कि आपको पैसे तो हम ट्यूशन पढ़ा के, आलू प्याज बेच के, कोई भी काम करके कर सकते, पर अगर अच्छी सोच नहीं तो उस पैसे का कोई महत्व नहीं। वेलकम सबको।